ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ରେଜ୍ ଦ ଲର୍ଡ଼। ଆଜି ଗୁଡ଼ ଫ୍ରାଇଡ଼େ, ସେହି ଉପଲକ୍ଷେ ମୁଁ ସପ୍ତବାଣୀକୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ଆଲୋଚନା କରିବା ପାଇଁ ଚାହେଁ। ତ ଯୀଶୁଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କର ସପ୍ତବାଣୀ ମଧ୍ୟରୁ ପ୍ରଥମ ବାଣୀ, ପିତା ଏମାନଙ୍କୁ କ୍ଷମା କର, ଏମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତି ତାହା ଜାଣନ୍ତି ନାହିଁ। ବାସ୍ତବରେ ଯେଉଁମାନେ ଯୀଶୁଙ୍କୁ କୃଷାର୍ବିତ କଲେ, ଯେଉଁମାନେ ତାହାକୁ କୃଷରେ ସମର୍ପଣ କଲେ, ସେମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତି, ପିତା ଏମାନଙ୍କୁ କ୍ଷମା କର, ଏମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତି ସେମାନେ ଜାଣନ୍ତି ନାହିଁ। ଯୀଶୁ ଏପ୍ରକାର ପାପୀମାନଙ୍କୁ କ୍ଷମା ଦେବା, ବାଇବଲରେ ଆମେ ଅନେକ ସ୍ଥାନରେ ଦେଖୁ। ଯୀଶୁଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ଯୀଶୁ ପ୍ରତିଟି ସମୟରେ ମନୁଷ୍ୟ ଜାତିକୁ ସେ ପ୍ରେମ କରନ୍ତି। ଏଇ ମୃତ୍ୟୁବରଣ ଅଳ୍ପ ସମୟ ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ଯେଉଁମାନେ ତାହାକୁ ଯୀଶୁ ଅନେକ ସମୟରେ ଶିକ୍ଷା ଦେଉଥିଲେ, ଯେଉଁମାନେ ତୁମକୁ ତାଳନା କରନ୍ତି, ନିନ୍ଦା କରନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ କ୍ଷମା କର, ସେମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କର, ସେ କେବଳ କହିନାହାନ୍ତି, ବରଂ ସେ ଶିଖେଇଛନ୍ତି, କରିଛନ୍ତି ମଧ୍ୟ। ଆଜି ସପ୍ତବାଣୀର ପ୍ରଥମ ବାଣୀରୁ ଆମେମାନେ ଏହା ଶିକ୍ଷା ଲାଭ କରୁ, ଯେଉଁମାନେ ଆମମାନଙ୍କୁ ନିନ୍ଦା ଅପମାନ କରନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା, ସେମାନଙ୍କୁ କ୍ଷମା କରିବା ଯୀଶୁ ଆମମାନଙ୍କୁ ଶିଖାନ୍ତି। ତ ଯୀଶୁ ଏ ଶିଶୁ ପାପୀମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ କ୍ଷମା ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତି। ଏଣେ ଚୂଡ଼ାନ୍ତ ପ୍ରେମ, ଯୀଶୁଙ୍କର ପ୍ରେମ। ଦ୍ୱିତୀୟ ବାଣୀ ଆମ୍ଭେମାନେ ଦେଖୁ, ଆଜି ଅବଶ୍ୟ ତୁମେ ମୋ ସହିତ ପାରାଦୀସରେ ଥିବ। ଏହି ବାଣୀ ଯୀଶୁଙ୍କର ସେହି କୃଷାର୍ପିତ ସମୟରେ ତାହାଙ୍କ ବାମ ପାର୍ଶ୍ୱରେ, ତାହାଙ୍କ ଡାହାଣ ପାର୍ଶ୍ୱରେ ଦୁଇଟି ଡକାୟତମାନେ ଥିଲେ। ତ ସେହି ସମୟରେ କୃଷୀୟ ମରଣ, ଦଟ୍ ୱାଜ୍ ଦ କ୍ୟାପିଟାଲ ପାନିଶମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଦଟ୍ ନେସନ୍। ତ ସେହି ଅନୁସାରେ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ଜଣେ ଡକାୟତ ତୁଚ୍ଛ କରୁଛନ୍ତି, ନିଜକୁ ଉଦ୍ଧାର କର, ଆମକୁ ମଧ୍ୟ ଉଦ୍ଧାର କର। କିନ୍ତୁ ଡାହାଣ ପାର୍ଶ୍ୱର ଡକାୟତ, ସେ ବାମ ପାର୍ଶ୍ୱର ଡକାୟତକୁ ସେ ଚୁପ୍ ହୋଇ ରହିବା ପାଇଁ କହୁଛନ୍ତି, ଯେ ଆମେ କୃଷାର୍ପିତ ହେଉଛୁ, ଆମମାନଙ୍କର ପାପର ଫଳ ଆମେମାନେ ପାଉଛୁ, କିନ୍ତୁ ଏ ବ୍ୟକ୍ତି ନିର୍ଦ୍ଦୋଷ। ଦେଟ୍ ହି ରିଆଲାଇଜ୍ ହିମସେଲ୍ଫ ଦେଟ୍ ହି ଇଜ୍ ଗ୍ରେଟ୍ ସିନର୍। ଆଉ ଯୀଶୁ ତାହାକୁ ପ୍ରମିସ୍ କରନ୍ତି, ଆଜି ତୁମେ ଅବଶ୍ୟ, ଆଜି ସେ କହିନାହାନ୍ତି ଏଇ ଦିନ, ସେଇ ଦିନ, ସେଇ ମାସ, ଆଜି। ଫ୍ରମ୍ ହିୟର୍ ୱି କ୍ୟାନ୍ ଅଣ୍ଡରଷ୍ଟାଣ୍ଡ କ୍ଲିଅରଲି ଦ ମୋମେଣ୍ଟ ଏ ପର୍ସନ୍ ରିଅଲାଇଜ୍ ଆଣ୍ଡ ଆକ୍ନୋଲେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ଆସ୍ ଫର୍ଗିଭନେସ୍ ହି ସିନ୍, ଦ ପର୍ସନ୍ ୱିଲ୍ ଗୋ ଆଣ୍ଡ ମିଟ୍ ଦ ଲର୍ଡ଼। ତ ଏଇ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ସେ କହନ୍ତି, ଯୀଶୁ ଆଜି ଆଜି ଅବଶ୍ୟ ତୁମେ ମୋ ସହିତ ପାରାଦୀସରେ ଥିବ। ଯୀଶୁ ସେଇ ମୃତ୍ୟୁ ପୂର୍ବରୁ ସେ ଡକାୟତ ଯେତେବେଳେ ରିଅଲାଇଜ୍ କରିଲେ, ତାହାକୁ କ୍ଷମା ଦେଇ ପ୍ରମିସ୍ କରୁଛନ୍ତି। ଏତଦ୍ୱାରା ଆମେମାନେ ଜାଣୁ, ଯେଉଁ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ନିଜର ପାପକୁ ସ୍ୱୀକାର କରେ, ପ୍ରଭୁ ତାହାକୁ ଉଦ୍ଧାର କରନ୍ତି। ଆସୁ ଆମେ ନିଜ ନିଜର ପାପକୁ ସ୍ୱୀକାର କରି ଆମେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ସହିତ ରହିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା। ତୃତୀୟ ବାଣୀ ଆମ୍ଭେମାନେ ଦେଖୁ, ଯୀଶୁ ତାହାଙ୍କର ମାତା ମରିୟମଙ୍କୁ କହନ୍ତି, ଏଇ ଦେଖ ତୁମର ପୁତ୍ର। ଆଉ ତାହାଙ୍କର ପ୍ରିୟତମ ଶିଷ୍ୟଙ୍କୁ କହନ୍ତି, ମରିୟମଙ୍କୁ ଇଙ୍ଗିତ କରି, ଏଇ ଦେଖ ତୁମର ମା। ଅର୍ଥାତ୍ ଏତଦ୍ୱାରା ଆମ୍ଭେମାନେ ଜାଣୁ ଯେ ସମ୍ପର୍କକୁ ସେ ସ୍ଥାପନ କରୁଛନ୍ତି। ଯୀଶୁ ଜଣେ ପରିବାରର ମୁଖ୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତି ହିସାବରେ ପରିବାର ବିଷୟ ପାଇଁ, ଫ୍ୟାମିଲି ବିଷୟରେ ବହୁତ ଗ୍ରେଟ୍ କନ୍ସର୍ନ ଥିଲେ। ମାଆଙ୍କର ଯତ୍ନତତ୍ଵ ନେବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ପୁଅକୁ ଦେଇଛନ୍ତି, ଗୋଟେ ପୁଅର ଯତ୍ନତତ୍ଵ ନେବା ପାଇଁ ମାଆଙ୍କୁ ଦେଉଛନ୍ତି। ଆମମାନଙ୍କର ଏ ଘନିଷ୍ଠ ବିଶ୍ୱାସ ମଧ୍ୟରେ ପ୍ରଭୁ ଆମମାନଙ୍କୁ ଉତ୍ତମ ଶିକ୍ଷା ଆଜି ଦିଅନ୍ତି। ଯେଉଁ ପ୍ରଭୁ ଯେଉଁ ପରିବାର ମଧ୍ୟରେ ଆମମାନଙ୍କୁ ରଖିଛନ୍ତି, ଆମମାନଙ୍କର ସେ ପରିବାରକୁ, ବାପା ମାଆଙ୍କୁ, ଭାଇ ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ ଉତ୍ତମ ସମ୍ପର୍କରେ ସ୍ଥାପନ ରଖିବାକୁ, ବଜାୟ ରଖିବା ଆବଶ୍ୟକ। ପ୍ରିୟର ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଲୋକମାନେ, ଏତଦ୍ୱାରା ଆମ୍ଭେମାନେ ଜାଣୁ ଯେ ଯୀଶୁ ମରିୟମଙ୍କୁ ସେ କହନ୍ତି, ଏଇ ଦେଖ ତୁମର ପୁତ୍ର। ଗୋଟେ ପୁଅର ଆବଶ୍ୟକ, ପୁଅର ସନ୍ଲି ଡ୍ୟୁଟି ତାଙ୍କୁ ଦେଉଛନ୍ତି, ଆଉ ସେ ଶିଷ୍ୟଙ୍କୁ ମାଆର ଦାୟିତ୍ୱକୁ ତୁଲେଇବା ପାଇଁ, ବଜାଇ ରଖିବା ପାଇଁ ତାହାକୁ ସେ କହନ୍ତି। ଗଡ୍ ଜିସସ୍ ଇଜ୍ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିସିଂ ଏ ନ୍ୟୁ ରିଲେସନ୍ସିପ୍। ଆଜି ଆମେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ସନ୍ତାନ ସନ୍ତତି ନଥିଲୁ ପାପ ଦ୍ୱାରା, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଅସୀମ ପ୍ରେମ,
द रिलेशनशिप ही एस्टाब्लिश थ्रू हिज रिलेशनशिप एस्टाब्लिशमेंट दैट आई कैन क्लेम माई सेल्फ आई एम द सन ऑफ गॉड एंड अदर्स कैन क्लेम आई एम द सन और डॉटर्स ऑफ गॉड। प्रभु संपर्क दिये आम मानू से संपर्क को बचाई रखा। चतुर्थ बाणी से यह कहती हे मोर ईश्वर हे मोर ईश्वर तुम्हें मत कहीं परित्याग कल। बर्तमान एठार आम्भे संपर्क विषय देखो जे पिता आउ शिशु मध्य संपर्क अल्प किसी समय पर भांगी जा किसी समय पर शिशु मृत्युवरण करेंगे। द गॉड इज लिविंग गॉड बट जीशु अल्प समय पर मृत्युवरण करेंगे दैट बिकज आवर सीन ही इज गोइंग टू डाय। तेणु से आम पापर भार कांद थी दिगला तेणु आम भार को नहीं से आम निम्ते मृत्युवरण करता कहते हे मरेश्वर हे मरेश्वर तुम्हें मत कहीं परित्याग कल। जो संपर्क थे से संपर्क अहरी जावाप से चाहूना प्रिय प्रभु लोक मैंने आसु आम्भे एत द्वारा जानू प्रभु जो सुंदर परिवार मध्य आम रखी जो सुंदर बापा माँ भाई भाई से प्रेम संपर्क को बजे रखा आवश्यक। पंचम बाणी आम्भे आलोचना करवा पंचम बाणी जीशु कहती मत तृषा लगुअे मत तृषा लगुअे जीशु को शस लगुअे बर्तमान से आ खरा समय वाक्य लेखा अच्छी बार घंटा समय रे से प्राण त्याग बार घंटा समय ताको क्रुश रे टंगा जाइला तो से टाण खरा समय रक्त रे जुड़ुबुड़ु अनेक माइल माइल आसी से क्रुश को बही आसी क्रुशांकित कलापर से कहती मत तृषा लगुअे जीशु आम सृष्टि प्रारंभ विषय को जब देखा आकाशमंडल पृथ्वी शून्य थिला तहिले केवल जल ही जल थिला से जल को भिन्न कर स्थल भाग से निर्माण कले से स्थल जल मनुष्य को निर्माण कले जलर आधार ताक कहुए मरु प्रांतर कूँगुड़ी को से उत्पन्न होगा लगे आगार पुत्र को से पा पीवा को दे बचे अनेक समय आम मैंने जानू से हिज द लिविंग वाटर जीशु स्वयं निजे कहते आई एम द लिविंग वाटर जन चारिधाय सामारिटन स्त्री को से कहती तुम्हें जो जल देव ता द्वारा अनेक आउ थे शोष हेब किंतु मु जो जल तुमको देवी से जल पान करने द्वारा केवे तृषापित हेब ना जीसस इज द लिविंग वाटर। प्रिय प्रभुंकर लोक मैंने एत द्वारा आम मैंने शिखा व जाणवा आह्वान को शोष लगे समय आम मैंने कौन करूँ कह निकट को जाओ जीशु कहती आ मो निकट को आस मु तुम्ह मान को जीवंत जल देवी एत द्वारा मुझे शिखा को पाइली आपण मान उत्साहित करने चाहे। प्रभु जीवंत जल दिखती जो मैंने से जीवंत जल को पान करेंगे केवे जे व्यक्ति तृषांकित होना तेणु आसु जीशु शेष मुहूर्त मध्य आम को शिक्षा दिखती मत तृषा लगुअे वास्तव में मुण मैने आम समस्ते जीशु निकट में कह आवश्यक से जीवंत जल पाइबा आम मैंने खोजा आवश्यक कह आवश्यक जे मत तृषा लगुअे तृषा लगवा क्षण आम मैंने जल को खोजी था जीशु को खोजा आवश्यक। षष्ठ बाणी जीशु कहती समाप्त है समाप्त है समाप्त है शब्द जितेबले जो व्यक्ति कौन सी कार्य को आरंभ करे न करे तबे ताहा केबे समाप्त होना तो जीशु ख्रीष्ट कहते समाप्त है माने से किसी कार्य आरंभ करार्यर शेष पर्यायर को पर्याय मध्य आसी पहुँची अच्छा शेष कलापर से कहते समाप्त है पाउल कहते आई एकम्प्लीश माइ वर्क टास्क कार्य को से समाप्त करी कहते जीशु एठार कहती समाप्त है समाप्त है अर्थ जी जीशु आपण मान
बेस्ट अंडरस्टैंडिंग निमते मु आपण मानको बुझेबा पई चाहे एग्जांपल म जदि जण व्यक्ति को ठारो मु उधार नै छि ऋण नै थाए ताहाको मु प्रति मास रे किछि किछि आकार रे सुझि थाए शेष समय जदि कंप्लीट मु पे करे ताहाको कहे समाप्त हला जदि आमे एग्रीमेंट आकार रे लेखि थाओ एग्रीमेंट से सब कंप्लीट पे कला पर आमे साइन दे आमे ताहाको समाप्त हला आ जदि ऋण विषय में जो अधा अधा कर सुझि थाए कि एडवांस मु सब किसी जितने मुझे सुझि दिए से व्यक्ति को मु कहे आम कहू आज्ञा समाप्त होगा आउ ऋण ना वी वेर द अंडर द बंडेज ऑफ सिन सैतान पापर बंधन बंधन में आम्भे मैंने थिलो तो जीशु निज रक्त जीवन को बलिदान दे आम्भन को से उद्धार करीशु रक्त द ब्लड ब्लड सैक्रिफाइस वाज द नीडेड फॉर द क्लीन टू द मैन काइंड पुरातन नियम अनेक पशु पक्षी रक्त को बलिदान कराई छिंची दौले तथापि वाक्य कह हिब्रू कहे न अध्याय कहे कौन से पशु मेषर रक्त मनुष्य को सुझी कर पारुन थेला तेणु निकुंत बलिदान आवश्यक थेला तो दैट इज निकुंत बलिदान हूँ दैट इज जीसस क्राइस्ट नॉट अदर एल्स तो जीशुंर बलिदान द्वारा कार्य समाप्त करागला जो पेड बोध से कह जाऊ आम समस्त सैतान बंधन थिलो तेणु से निज रक्त जीवन को दे सैतान को से ही पेड जीसस पेड पेड द लाइफ फॉर अस इन ऑर्डर टू रेस्क्यू अस आम उद्धार करने से सैतान को पे कर देन से कहते इट इज फिनिश यह समाप्त है तेणु प्रियर प्रभुंर लोक मैंने ष्ठ बाणी सप्तम बाणी में जीशुख्रीष्ट कहती हे पिता मोर आत्मा को तुम हस्तर समर्पण कर पिता मोर आत्मा को तुम हस्तर समर्पण कर जीशु मरी ना बट हि डाइड हिमसेल्फ इज सबमिटेड इ एडमिटेड जड़े व्यक्ति केवे मध्य निजर इच्छा अनुसार मृत्युवरण करे ना वाक्य कहे आत्मा आत्मा दाता निकट को फेरी जीव आत्मा प्रभु हस्तर प्रभु दियंती प्रभु नियंती तेणु आयोग कहती मत प्रभु देखिले प्रभु नहीं गॉड इज द वन हु गिव्स लाइफ टू अस बट दिस लाइफ आई कैनॉट टेक बाय माय सेल्फ But here Jesus is speaking, I submitted my spirit into your hand. Means Jesus Christ nije se admit koruchanti, samarpana koruchanti, tahankara atma pita kotare. From here we can understand, ehi bisoro abhimana ehas pastortu, that Jesus Christ is the 100% God. Je, jone vyakti kebe mote tare ichhane mare nahi. जदि जो व्यक्ति सुइसाइड करुवा व्यक्ति विषय आलोचना करवा से सुइसाइड करने चाहे फांसी हुए कि कौन कटी हुए जहाँ भी से किसी करता कि तत्ण मर ना तड़प तड़प ही से मरी जाए अति चित्कार सहित कष्ट छटपट ही से व्यक्ति मरी जाए यद्वारा आम मैंने जानू जीशु ख्रीष्ट प्रभु परमेश्वर अटंती से निजे जिते कार्य परित्राणर कार्य को से समाप्त करजर आत्मा को से समर्पण कर अल्प वाक्य द्वारा प्रभु आम समस्त आशीर्वाद करूँ समस्त प्रेस्तलो